हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पुलिस स्टडी पॉइंट 45 चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आइए मैं आज आपके लिए एक और अच्छी खासी न्यू खुशखबरी लेके आया हूँ। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन नॉर्थ रीजन के बारे में मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ। फेज 11 का हो या एसएससी का कोई भी अपडेट हो हमारे चैनल पे उपलब्ध है। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर ले, बेल आइकन को ऑन कर ले ताकि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के बारे में ऑल रीजन की जो भी अपडेट हो, एग्ज़ाम की, रिजल्ट की, आंसर की और टाइपिंग टेस्ट की सभी अपडेट अवेलेबल है। जो भी आपकी भर्तियां होती हैं उनकी सारी न्यूज़ हमारे चैनल पे जो भी वीडियो प्रोवाइड कराता हूं तो सभी के सभी आपको नोटिफिकेशन मिल सके। ये देखना, वीडियो में अंत तक बने रहना। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ये नॉर्थ रीजन की वेबसाइट पे विजिट कर रहा हूँ। ये देखो, ये आपके 3 से 4 नए नोटिस जारी किए गए हैं एनआर रीजन पे। जो मैं बताने वाला हूँ आपको कि जो एसएससी एनआर रीजन का जो स्टेनोग्राफर की आपकी भर्ती आई थी 2022 की, उसके लिए जो सेकंड लिस्ट है कैंडिडेटों की, वो जारी कर दी गई है। एक तो जो फर्स्ट लिस्ट जारी की गई थी उसका तो रिजल्ट जारी कर दिया गया है। एक आपकी सेकंड लिस्ट जारी की गई है कैंडिडेटों के लिए जो उनका टाइपिंग टेस्ट होगा। अभी देखो, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स डिमांड टू हैव मेड जूनियर अटेम्प्ट, लिस्ट सेकंड इन ऑफ एससीएनआर जो आपका नॉर्थ रीजन है उसमें एनुअल डिपार्टमेंटल टाइपिंग स्टेनोग्राफर स्किल टेस्ट जो आपका 80 100 120 WPM एग्जामिनेशन 2022 आज 1 मार्च को ये नोटिस जारी किया गया है। ये सेकंड लिस्ट है जो आपकी जारी की गई है। ये आप जो कैंडिडेट हैं वो सेकंड लिस्ट में सिलेक्ट हुए हैं, उनका जो स्किल टेस्ट होगा। और एक आपका जो डिटेल ऑफ क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के एनआर रीजन के, जो एनुअल डिपार्टमेंटल टाइपिंग टेस्ट स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट में जो कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं, एक उनकी लिस्ट जारी की गई है। जो सेकंड लिस्ट जारी की गई है टाइपिंग टेस्ट में बुलवाने के लिए, उनकी लिस्ट मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये देखो, ये लिस्ट तो वो है जो आपकी सेकंड लिस्ट जारी की गई है। ये देखना, ये देखिए, ये आपकी सेकंड लिस्ट है। इसके अंदर जो 35 कैंडिडेट हैं वो सिलेक्ट किए गए हैं। और एक आपका जो क्वालिफाई कैंडिडेट है उनका जो रिजल्ट है वो जारी किया गया है। तो वो 2022 वाली स्टेनोग्राफर की ये भर्ती है आपकी। तो देख लेना, जो भी मेरे प्यारे विद्यार्थी कोई भी कैंडिडेट हो तो आप अपनी रिजल्ट है वो नाम है वो चेक कर लेना किस लिस्ट में आपका नाम है। ये देखिए, इसके अंदर टोटली हम बात करें तो 84 कैंडिडेट हैं। और एक आपका जो एसएससी जीडी के अभी हाल ही में एग्ज़ाम चल रहे हैं तो उसके लिए भी गुड न्यूज़ है। एसएससी जीडी का जो जिन विद्यार्थियों का एग्ज़ाम 6 मार्च को होने वाला है वो अपने एडमिट कार्ड जारी कर सकते हैं। इसके अंदर दे रखा है एडमिट कार्ड फॉर कांस्टेबल जीडी इन सेंट्रल आर्मड पुलिस फोर्स, CAPFS, SSF एंड राइफलमैन जीडी इन असम राइफल एग्जामिनेशन 2024 रेंज फॉर एग्ज़ाम, जो आपकी 6 मार्च 2024 को कंडक्ट करवाई जाएगी। और ये 1 मार्च को नोटिस जारी किया गया है। एक आपका टेंटेटिव IQ एक्सेप्टेंस लिस्ट फॉर द सिलेक्शन पोस्ट फेज 11 2023, इसका भी 1 मार्च को एक नोटिस जारी किया गया है। दिखाने वाला हूँ किस पोस्ट कोड का आपका रिजल्ट जारी कर दिया गया है फेज 11 का एनआर रीजन का। तो ये देखिए, आपका NR 30 723 का जो रिजल्ट है वो आपका जारी कर दिया गया है। कितने कैंडिडेट हैं वो एलिजिबल किए गए हैं अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। इसके अंदर टोटली 8 कैंडिडेट हैं जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं। और इसकी ही सेलेक्ट जो रिजेक्टेड लिस्ट है वो भी जारी कर दी गई है। तो वो रिजेक्टेड लिस्ट मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये देखो, रिजेक्टेड लिस्ट फॉर द सिलेक्शन पोस्ट फेज 11 2023। ये इसके अंदर भी 30 723 NR का रिजल्ट है। इसके अंदर ये कैंडिडेट हैं जो रिजेक्ट कर दिए गए हैं। टोटली हम कैंडिडेटों की बात करें तो इसके अंदर ये देखो, ये मेल कर सकते हैं। 22 कैंडिडेट हैं जो रिजेक्ट किए गए हैं। ये मेल दे रखी है, इनको 10 दिन का टाइम दिया गया है और ये मेल कर सकते हैं। और ये कारण मेंशन कर रखे हैं, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नॉट वैलिड इशूड बाय PVT ऑफिस, मतलब जो जिस ऑफिस का मांगा गया था उस ऑफिस का ये एक्सपीरियंस मैच नहीं किया। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नॉट अवेलेबल, इसने लगाया नहीं। तो ये आपके कारण हैं।
तो अभी ये जो सर्टिफिकेट के मैं कारण मेंशन कर रहा हूँ, ये फेज 12 वाली जो भर्ती है उसमें ऐसी गलतियाँ ना करें, अच्छे से फॉर्म फिल करना। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो अच्छे से डिटेल फिल करना, और जो एक्सपीरियंस मांग रखा है वही एक्सपीरियंस लगाए, कोई अन्य एक्सपीरियंस ना लगाए, वरना लास्ट में जाके आपको पछताना पड़ेगा। जैसे ये लिस्टें आ रही है रिजेक्टेड, वैसे के वैसे सेम लिस्टें आपको देखने को मिलेगी, और उस रिजेक्टेड लिस्ट में आपका नाम होगा। आपके पास अच्छे डॉक्यूमेंट हैं, अच्छा सर्टिफिकेट है, जो मांग रखा है वो क्वालिफिकेशन पूरी है, तो फॉर्म अप्लाई करना, आप ज़रूर सिलेक्टेड लिस्ट में नाम होगा। और कोई भी लापरवाही, अगर छोटी सी भी गलती करोगे तो फिर आपको भुगतना, इसका हर्जाना आपको आगे जाके भुगतना पड़ेगा। आप रिजेक्टेड लिस्ट में आ जाओगे, और फिर आपको एसएससी जो है सिलेक्टेड लिस्ट में लेने वाला है नहीं, क्योंकि ये एसएससी आपकी जो भी शर्तें रखता है वो पूरी करता है, छोटी सी छोटी गलती पे भी आपको रिजेक्ट कर देगा। तो आप अच्छे से ध्यान रखें, फॉर्म फिल करें तो फेज 12 का जो भी फॉर्म है अच्छे से ध्यान से, आपका जो सर्टिफिकेट है वो डिटेल अच्छे से लगाना, कोई भी किसी भी प्रकार की गलती ना करे। तो आज के लिए इतना ही, जैसे ही कोई अपडेट होगी मिलते हैं अगले वीडियो में अब लेके। थैंक यू, जय हिंद, धन्यवाद।